यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये लोग मिट्टी से एक बेहद खूबसूरत डिजाइन बना रहे हैं जिसे घर की सजावट और खिड़की में इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इसकी शुरुआत बहुत ही ज्यादा मामूली होती है, जिसके लिए सबसे पहले कुछ बांग्लादेश के किसान नदी तालाब की गीली मिट्टी में कुछ इस तरह से खड़े होकर उसे बाहर निकालते हैं और ये मिट्टी बहुत ही ज्यादा फाइन होती है। इसके बाद इसे एक मशीन में डालकर और भी ज्यादा चिकना किया जाता है और फिर इससे ईंट और अलग अलग तरह की चीजें बनाई जाती हैं, जिससे किसान को काफी